यू विल डू वन थिंग कि पेशेंट को बोलिए हाथ को स्क्वीज करने दो, ठीक है। पेशेंट नीचे पकड़ेगा, हाथ टाइट रहेगा, हाथ पेशेंट का ऊपर पकड़ेगा, ये पकड़ा, ये पकड़ा। आप पेशेंट के हाथ को नीचे ले लीजिए, ठीक है। चलिए ऊपर देखिए सर, ये पकड़ा, ये ओपन किया। लेकिन सर जो ये हम लोग हाथ पकड़ते हैं यहाँ के ऊपर ऊपर पकड़िए, नीचे पकड़िए, कोई फर्क नहीं चलेगा? पड़ता। हाँ